نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي معزز السامعين آج جو میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے یہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 206 ہے اور اس میں منافقین کی علامتوں میں سے ایک علامت کا تذکرہ ہے۔ اصل میں لفظ منافق کا جو روٹ ورڈ ہے وہ نفق ہے اور نفق سرنگ کو بولا جاتا ہے۔ ریگستانی جانوروں میں سے ایک جانور ہوتا ہے جو اپنے لیے سرنگ بناتا ہے اور ہر قسم کے خطرے سے بچنے کے لیے وہ نکلنے کے دو سرنگیں بناتا ہے۔ جب ایک طرف سے وہ گھستا ہے تو یہ آپ کو معلوم نہیں ہوگا کہ وہ کس سرنگ سے باہر آئے گا۔ تو نوحہ سے یہ لفظ نفاق جو ہے وہ نکلا ہے۔ مطلب منافقین کا بھی ایک معاملہ ایسا ہوتا ہے کہ آپ کو کچھ پتہ نہیں ہوتا کہ وہ کس وقت کیا رد عمل ظاہر کریں گے۔ اپورچونسٹ قسم کے لوگوں کو منافق بولا جاتا ہے اور کس وقت وہ کیا بات کریں گے آپ اس کے بارے میں حتمی طور پہ کوئی بات نہیں کہہ سکتے۔ شریعہ میں ہمیں نفاق کی علامات بتائی گئی ہیں، قرآن اور سنہ میں منافقین کی علامات بتائی گئی ہیں۔ دیکھیں نفاق ایک انتہائی خطرناک بیماری ہے ایمان والوں کے لیے، اور جب کبھی کسی بیماری کے مہلک ہونے کی صورت میں اس کے سمٹمز بتائے جاتے ہیں اور اس کی علامات کو بیان کیا جاتا ہے تو انسان سب سے پہلے وہ علامات اپنے اندر تلاش کرنے لگتا ہے کہ کہیں مجھے تو یہ جو وائرس پھیلا ہوا ہے مجھ میں تو کوئی سمٹمز نہیں ہے کہ میں فوری طور پہ اس کا علاج کر لوں اور اس بیماری کو پکڑ لوں اس سے پہلے کہ وہ مجھے ہلاک کر دے۔ تو بالکل اسی طریقے سے جب ہم علامات نفاق کی بات کرتے ہیں تو سب سے پہلے ہمیں اپنا جائزہ لینا ہوتا ہے کہ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ ہمارے اندر ان باتوں میں سے کوئی بات موجود ہو اور ہم بھی خدا نہ خواستہ منافقین ہی کی کیٹیگری میں فال کرتے ہوں، بجائے اس کے کہ ہم دوسروں کے اندر تلاش کرنے لگ جائیں۔ جب کوئی مہلک بیماری کے سمٹمس ہوں گے تو ہم یہ تو نہیں دیکھتے رہیں گے کہ کس کس میں یہ سمٹمس موجود ہیں، اپنی فکرز کریں گے۔ بالکل اسی طریقے سے ان باتوں کو جو میں ابھی آپ کے سامنے رکھنے والا ہوں سب سے پہلے ہمیں اپنا جائزہ لینا ہوگا کہ کیا ہمارے اندر یہ برائیاں یہ بیماریاں تو موجود نہیں، اور اگر ہیں تو ہم فوری طور پہ اس کے علاج کی فکر کریں اور اپنے ایمان کو بچانے کی فکر کریں۔ اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ نفاق ایک ایسی بیماری ہے جس سے کوئی ایمان والا مطمئن نہیں رہتا، بے خوف نہیں رہتا، مگر منافق۔ مطلب یہ کہ اپنے آپ کو بالکل پکا ایمان والا سمجھنا اور نفاق سے بالکل پاک سمجھنا اور بالکل بے خوف رہنا یہ خود منافقت کی ایک علامت ہے، اور اگر کسی شخص کا ایمان مضبوط ہو تو وہ ہر وقت خوف زدہ رہتا ہے کہ کیا میرے ایمان میں کہیں کوئی کمی کوئی دراڑ تو نہیں آ گئی، اور وہ اپنے ایمان کو بچانے کی اور اسے آگے لے کے چلنے کی فکر کرتا ہے۔ جیسے کہ آپ نے سنا ہوگا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے رازدان ایک صحابی ہیں جنہیں صاحب سر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہا جاتا ہے، حضرت حذیفہ بن یمان۔ ان کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میں مدینہ میں ہونے پائے جانے والے منافقین کے بارے میں بتایا ہوا تھا، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان سے یہ فرماتے ہیں کہ حذیفہ میں تم سے یہ تو نہیں پوچھتا کہ تم مجھے وہ نام بتا دو کہ کن کن لوگوں کے نام اللہ کے رسول نے تمہیں بتائے ہیں، بس مجھے اتنا کنفرم کر دو کہ اس لسٹ میں کہیں میرا نام تو نہیں ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کیا مقام اور مرتبہ ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق اور اس کے بعد حضرت عمر کا مقام اور مرتبہ ہے، لیکن اپنے ایمان کے بارے میں اتنے خوف زدہ ہیں کہ حضرت حذیفہ سے پوچھ رہے ہیں کہ کہیں منافقین میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرا نام تو نہیں لیا۔ اور آپ نے مشہور حدیث سنی ہوگی حضرت حنزلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں، اور حضرت حنزلہ کون، جن کو غسیل الملائکہ کا ٹائٹل ملا ہوا ہے، غزوہ احد میں شہید ہوئے اور غسل کی ان کو ضرورت تھی اور بلا غسل کے وہ جلدی میں چونکہ میدان جہاد میں اتر آئے اور شہید ہوئے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں کو بھیجا تھا انہیں غسل دینے کے لیے، تو غسیل الملائکہ کا لقب ہے ان کا۔ کیا مقام اور مرتبہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظر میں ہوگا؟ وہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آ کے یہ سوال کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ابو بکر لگتا ہے حنزلہ منافق ہو گیا، تو حضرت ابو بکر فرماتے ہیں حنزلہ ایسا کیوں کہہ رہے ہو، کیا ہوا؟ کہنے لگے کہ میں جب اللہ کے رسول کی خدمت میں ہوتا ہوں اور ان کی مجلس میں ہوتا ہوں دل ایمان سے بھرا ہوتا ہے،
आखरत की फ़िक्र लगी होती है और दुनिया से बेरगबती पैदा हो जाती है, लेकिन जब मैं अपने कारोबार अपने घर बार में जाता हूँ तो वो ईमान की वो कैफियत डल हो जाती है, ईमान उस लेवल पर बाकी नहीं रहता। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया कि ऐसा तो मेरे साथ भी होता है हंसला, चलो अल्लाह के रसूल से दरियाफ़्त करते हैं। दोनों हज़रत हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते हैं और अपनी दिली कैफियत जो हैं वो अल्लाह के रसूल के सामने रखते हैं। तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम ईमान के उस दर्जे पर हर वक्त नहीं रह सकते, रूहानियत को उस लेवल की हर वक्त महसूस नहीं कर सकते जो तुम्हें मेरी सोहबत में हासिल होती है। अगर हर वक्त तुम उस रूहानियत की उस मंजिल पे रहो तो फरिश्ते उतर आएंगे आसमानों से, लसाफहत को मलमलाइका, और तुमसे मुसाफहा करेंगे, तो ये तो कम ज़्यादा होता रहेगा। लेकिन इन दोनों बातों को सामने रखने का जो मेरा मकसद है वो ये कि उस दर्जे के लोग के जिनसे आगे ईमान की कोई मंजिल ही नहीं है, वो इतने ज़्यादा फ़िक्रमंद हैं कि कहीं हमारे अंदर तो निफाक का कोई एलिमेंट मौजूद नहीं है, तो हम जैसे गुनाहगार लोग कैसे मुतमईन रह सकते हैं कि हमारे ईमान बड़े पक्के हैं और हमारे अंदर इस किस्म की कोई बीमारी नहीं है। तो हमें देखना चाहिए कि वो कौन से आमाल हैं, वो कौन सी बातें हैं जिनको अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि ये मुनाफिकीन की अलामत होती हैं। इस सिलसिले में हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे ज़्यादा मशहूर हदीस तो ये है कि जिसमें अल्लाह के रसूल ने फरमाया आयतुल मुनाफिक सलास की मुनाफिकीन की तीन निशानियां हैं, इज़ा हद्दसा कज़िबा कि जब बात करता है तो झूठ बोलता है, और उसके बाद आपने फरमाया वाइज़ा वादा अखलफा वादा करता है तो खिलाफ वर्जी करता है, वाइज़ा तुमिना खाना कि जब उसके पास अमानत रखवाई जाती है तो खयानत करता है। इज़ा हद्दसा कज़िबा यानी जब बात करता है तो झूठ बोलता है, ये बहुत आम बीमारी बन चुकी है आजकल हम लोगों की कि हम बात बात पर झूठ बोल देते हैं, ज़रा ज़रा सी बात के ऊपर ईमान बेच देते हैं, ये आम बात है। मिसाल के तौर पे कोई बच्चा है, वो देख रहा है अपने मोबाइल में कोई ऐसी चीज़ जो कि देखने के काबिल नहीं है और उसे नहीं देखना चाहिए, और उसके पेरेंट्स उसे पूछते हैं हाँ बेटा क्या देख रहे हो, वो फ़ौरन कह देता है मैं तो अपने होमवर्क की सर्च कर रहा हूँ गूगल के ऊपर, मतलब देख कुछ रहा था और बता कुछ दिया अपने आप को बचाने के लिए वक्ती तौर पे, तो ये आम बात है। या फिर ये कि आप ऑफिस में देर से पहुंचते हैं और आपसे जब पूछा जाता है कि आज आप देर से क्यों आए, तो आप कह देते हैं ट्रैफिक बहुत था, फलां जगह ये मसला हो गया था, एक्सीडेंट हो गया था जिसकी वजह से मैं लेट हो गया, हालांकि बात साफ ये है और सही ये है कि आपको उठने में ताखिर हुई है जिसकी वजह से आपको देर हुई है और आपने बहाना कुछ और बना दिया। और ये बातें इतनी आम हो गई हैं कि सुबह से शाम हम 10 बार इस तरह के झूठ बोल देते हैं और हमें एहसास नहीं होता कि हम किस गुनाह कबीरा का इर्तिकाब कर रहे हैं, और फिर ये सब कुछ करने के बाद हम इस बात को बुरा भी नहीं समझते और कहते हैं कि बस यही होता है, इसी तरह से तो होता है और क्या कर सकते हैं, इसके अलावा ऐसा कोई हल नहीं है। यानी हमने एक्सेप्ट कर लिया है कि झूठ के बगैर हमारी ज़िंदगी गुजर नहीं सकती और हमने इसको अपनी रूटीन का हिस्सा बना लिया है, हालांकि कुरान करीम ये फरमा रहा है कि अला लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन झूठ बोलने वालों पर अल्लाह तबारक व तआला की लानत है। और ये तो हम फिज़िकल वर्ल्ड में हैं, अगर स्पिरिचुअल वर्ल्ड के अतबार से अगर हम बात करें तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब एक शख्स झूठ बोलता है तो इतनी गंदी बदबू उसके मुँह से निकलती है कि रहमत के फरिश्ते कई मील दूर जाके खड़े हो जाते हैं, वो करीब नहीं खड़े हो सकते उससे। तो इसलिए हमें इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि हम अपनी ज़िंदगी से झूठ को बिल्कुल निकाल दें और सच बोलने की आदत डालें। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा एक मरतबा दरियाफ़्त कर रहे थे कि या रसूल अल्लाह क्या ये मुमकिन है कि एक ईमान वाला हो और बखील हो, आपने फरमाया हाँ हो सकता है कि किसी ईमान वाले में बखील हो। फिर उन्होंने पूछा क्या या रसूल अल्लाह ये बात मुमकिन है कि एक ईमान वाला बुज़िल हो, आपने फरमाया हाँ हो सकता है कि कोई ईमान वाला बुज़िल हो। फिर जब सवाल ये किया गया कि या रसूल अल्लाह क्या ये मुमकिन है कि कोई ईमान वाला झूठा हो, आपने फरमाया नहीं, एक मोमिन कुछ भी गुनाह कर सकता है लेकिन झूठ नहीं बोल सकता, ये हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम। और ख़ुद हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी नौजवानी ही में मक्का वालों से क्या अलकाबात हासिल कर लिए थे, सादिक और अमीन। वो कहते हैं पूरी ज़िंदगी में कभी इसके मुँह से कोई बात झूठी सुनी ही नहीं तो सादिक कहा, और पूरी ज़िंदगी में कभी इसने किसी इमारत में खयानत की नहीं तो अमीन कहा। तो ये हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपना किरदार और ये तालीमात हैं अपने मुत्तबईन के लिए। उसके बाद दूसरी चीज़ जो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई कि मुनाफिक की दूसरी अलामत ये होती है, वह इज़ा वादा अखलफा कि वो जो कमिटमेंट्स करता है, जो आपके साथ वादे करता है, वो उनका ख्याल नहीं करता।
आम बात हो गई कि किसी से वादा कर लिया कि ठीक है कल हम इस वक्त यहाँ पे मिलेंगे, और उसके बाद जो है फिर वो बंदा जो है वो आपसे मुलाकात के लिए नहीं आता, या फिर वो आपसे वादा कर लेता है कि मैं अभी बस मसरूफ़ हूँ और अभी थोड़ी देर बाद आपसे कॉल बैक करता हूँ, फिर आप बैठे रहें उसकी कॉल ही नहीं आती। मतलब ये कि कितनी बातें कमिटमेंट्स हैं कि जो लोग करते हैं लेकिन उन कमिटमेंट्स को फुलफ़िल नहीं करते और वक्त पूरा होने से पहले उसे तोड़ दिया जाता है। कोई कर्ज़ा मांगने आ जाए वो कहेगा बस इस महीने में मेरी बीसी निकल रही है और सारे पैसे जो हैं वो आपको वापस कर दूंगा, लेकिन वो महीना क्या वो साल भी गुजर जाएगा उसकी बात ही नहीं करेगा। तो ये बातें हमें अपनी सोसाइटी में आम नज़र आती हैं कि हम कमिटमेंट्स करते हैं, लोगों को टाइम दे देते हैं, लोगों से बात कर लेते हैं, लेकिन उसके बावजूद जो कमिटमेंट हमने की है वो हम उसे याद तक नहीं रखते, उसे फुलफ़िल करना तो दूर की बात, उसको अहमियत ही नहीं देते। तो ये भी किसी ईमान वाले की निशानी बल्कि मुनाफिकीन की अलामत में से है कि वो अपने कमिटमेंट्स को वायोलेट करते हैं और अपने किए हुए वादों को तोड़ देते हैं। उसके बाद एक और चीज़ वईदा तुमिना खाना के जो अमानत एक शख्स को दी जाए वो उसमें खयानत करता है, ये मुनाफिक होने की अलामत है। इससे मतलब ये नहीं है कि कोई शख्स वाकई अमानत आपके पास आके रखवाएगा कि भाई अमानत के तौर पर रख लो, आप संभाल के रख लेंगे, वापस कर देंगे और ये हो गई अमानतदारी, बल्कि अमानत में खयानत का मतलब यह है कि अगर मिसाल के तौर पर मुझे कोई ओहदा दिया किया और उस ओहदे की कुछ रिक्वायरमेंट्स हैं कि आप इस पोस्ट पे बैठे हैं तो ये सारी आपकी जिम्मेदारियां हैं, तो आप उसके लिए जवाब दें हैं, और अगर उन सारी जिम्मेदारियों में जिससे आपको ओहदा भरा होना है आप नहीं होते तो आप अमानत में खयानत कर रहे हैं। अगर मैं एक टीचर हूं तो मेरी ये जिम्मेदारी है कि मैं अपने जब क्लास में जाऊं तो अपने वक्त को सही तरीके से इस्तेमाल करूं और जो चीज़ें मुझे बच्चों को बतानी हैं वो अपनी पूरी मेहनत के साथ बेहतर से बेहतर अंदाज से मैं बच्चों को ऑन टाइम उनका सिलेबस पूरा कराऊं। वैसे एक टीचर मिसाल दे रहा हूँ तो ये, और अगर मैं उसमें गड़बड़ करता हूँ और मैं उसमें सही तरीके से नॉलेज नहीं देता हूँ या मैं वक्त के ऊपर जिस तरीके से मुझे अपना काम मुकम्मल कर लेना चाहिए था नहीं करता हूँ तो ये भी अमानत में खयानत है। तो ये तो एक बहुत ही वास्ट कॉन्सेप्ट है कि कहाँ कहाँ हमें अमानत के अंदर खयानत के हम मुर्तकिब होते हैं, या फिर ये कि जो कवानीन हमारे मुल्क के होते हैं उनको हमें उसकी पासदारी करना चाहिए और अगर हम उनको वायलेट करते हैं तो एक तरीके से ये भी अमानत में खयानत है। तो इस ये सारी बातें जो हैं जो हमारे यहाँ बहुत ही ज़्यादा आम तौर पर हमें अब नज़र आने लगी हैं, हमें ज़रूरी है कि हम इन चीज़ों को अपनी ज़िंदगी से निकालें और ईमान वाले की जो एक शान है और जो क्वालिटीज़ उसकी हैं वो अपने अंदर पैदा करें। बिल्कुल इसी तरीके से हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक और रिवायत भी है जिसमें आपने तीन के बाद एक और अलामत का भी इजाफा फरमाया और उसमें आपने फरमाया था वाइज़ा खासमा फाजरा कि जब वो खुसूमत करता है, जब उसका किसी से झगड़ा हो जाता है तो फिर वो फिस्क व फजूर पे उतर आता है, यानी आपे से बाहर हो जाता है, गाली गलोच पर उतर आता है और बहुत ज़्यादा झगड़ालू किस्म का ये इंसान होता है कि मतलब बर्दाश्त और सब्र और दूसरे की बात को मान लेना, अपनी ग़लती को तस्लीम कर लेना, ये इसके लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है और बहुत ज़्यादा झगड़ालू साबित होता है। ये भी मुनाफिकीन की अलामत है। बल्कि एक जगह अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह बकरा में ये भी उनकी अलामत में से बयान फरमाया जो मैंने अपने खुतबे में भी आयत पढ़ी कि वमिनन नासि मन युजिबु का कौलुहु फिल हयातिद दुनिया, कि मुनाफिकीन में से कुछ लोग ऐसे भी हैं कि जिनकी बात आपको ऐ अल्लाह के रसूल दुनिया में बहुत ही भली मालूम होगी। ये अखनस बिन शुरैक के बारे में अक्सर हजरात फरमाते हैं कि आयत नाजिल हुई जो मुनाफिक था और बहुत ही ज़्यादा चर्ब ज़बान था। तो ये भी अलामात में से अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहे हैं कि ये लोग जो जिनके अंदर निफाक है उनके अंदर चर्ब ज़बानी बहुत होती है, बातें करेंगे तो आपको लगेगा कि उनसे अच्छा ईमान वाला ही कोई नहीं, उनसे ज़्यादा अच्छा ज़हीन इंसान ही कोई नहीं है। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने क्या फरमाया कि फ़िल हयात दुनिया, उनकी बात अच्छी लग रही है दुनिया में, आखिरत में उनकी इन चर्ब ज़बानी का और इन बातों का कोई फ़ायदा उन्हें पहुँचने वाला नहीं है, बल्कि वो दुनियावी मकासद को हासिल करने के लिए बहुत अच्छे बोल बोलते हैं, लोगों को मुतासर कर देते हैं और मसूर कुन कस्म की गुफ्तगू जो है वो करते हैं। लेकिन आगे अल्लाह तबारक व तआला ने शायद में फरमाया वह हुआ अलद्दुल खिसाम, लेकिन अगर किसी से झगड़ा हो जाए, किसी बात पे उनकी इख्तलाफ हो जाए तो फिर वो आपे से बाहर हो जाते हैं, फिर गाली गलोच करते हैं और फिर वो उनके अंदर पूरे ईमान वालों की जो शान होनी चाहिए सब्र की और हिल्म की और बर्दाश्त की और आफ व दरगुजर की, ये क्वालिटीज़ फिर उनके अंदर नज़र नहीं आती बल्कि वो खुसूमत में बहुत आगे तक चले जाते हैं। और उसके अलावा अल्लाह तबारक व तआला ने यह भी फरमाया कि वइज़ा क़ील लहु इत्तक़िल्लाह अख़ज़तहुल इज़्ज़ा, कि अगर उनसे कोई कहे कि भाई अल्लाह से डरो इस मामले में तो अख़ज़तहुल इज़्ज़तु बिल इस्म,
तो फिर उनको तकब्बुर जो है वो घेर लेता है। इज़्ज़त का मतलब यहाँ पर ये कि उनको उनके उनके अंदर फ़ख्र आ जाता है और उनके अंदर जो तकब्बुर है वो अपनी इंसल्ट समझते हैं इस बात को कि कोई उन्हें नसीहत करे। और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये रिवायत भी साबित है कि इंसान के गुनाहगार होने के लिए यही काफ़ी है कि अगर उससे कोई शख्स कहे इत्तक़िल्लाह, अल्लाह से डरो, तो वो कहे अलैका बिनफ्सिक, अलैका बिनफ्सिक, अपनी फ़िक्र करो भाई, अपने आप को देखो, मेरी फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है, तुम्हें अपनी कब्र में सोना है, मुझे अपनी कब्र में सोना है। तो मतलब ये कि उसको नसीहत की जाए तो वो उसको अपनी इंसल्ट समझता है, अपनी तौहीन समझता है और वो उसे हासिल नहीं करना चाहता। ये भी मुनाफिकीन की अलामात में से इसको बयान किया गया। और अगर कोई अच्छी बात बयान की जा रही हो तो वो जो उर्दू मुहावरा भी है कि चोर की दाढ़ी में तिनका, तो बिल्कुल उसी तरीके से अगर कोई अच्छी बात बयान की जा रही हो तो वो अपने ऊपर ले लेता है और समझता है कि मुझे टारगेट किया जा रहा है, हालाँकि वो एक जनरली एक बात की जाती है और किसी इंसान को उसमें टारगेट नहीं किया जाता, उसका मुर्द इल्ज़ाम नहीं ठहराया जाता, बल्कि वो तो नसीहत की एक बात है जो सबके लिए होती है। एक ईमान वाले की अप्रोच उसमें ये होती है कि ये अच्छी बात बयान की जा रही है और मैं अपना जायज़ा लूँ और अगर मेरे अंदर कोई कमी और कोताही है तो मैं दुरुस्त करने की कोशिश करूँ। लेकिन मुनाफिक जो है वो उसे अपने ऊपर लेता है और उसे अपनी इंसल्ट समझता है और ये समझता है कि इसे मेरी तौहीन की जा रही है या मुझे टारगेट करने की कोशिश की जा रही है। ये भी निफाक की अलामत में से है। उसके अलावा कुरान करीम की बाज़ आयात से हमें निफाक की अलामात का नाम पता चलता है, जिसमें से एक आयत कुरान की है, वإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى। मुनाफिकीन की अलामात में से है कि जब वो नमाज के लिए खड़े होते हैं तो इंतहाई सुस्ती के साथ खड़े होते हैं। मुनाफिकीन के ऊपर नमाज बहुत भारी होती है। अगर वो एक काम कर रहे हैं और उधर से अजान आ जाए तो उसे बोझ समझते हैं कि चलो भाई अब 15-20 मिनट इसमें निकल जाएंगे नमाज में और इस काम को, जैसे मिसाल के तौर पे कोई लेक्चर हो रहा है, कोई क्लास हो रही है और उसके अंदर टीचर कहता है कि इट्स नमाज ब्रेक, तो जो नमाज नहीं पढ़ने वाले हैं, नमाज से शवक नहीं रखते हुए कहते हैं कि अब ये हमारा वक्त ज़ाया हो जाएगा इसमें, नाऊज़ु बिल्लाह। तो इस तरीके की जो सोच है वो भी मुनाफिकीन की अलामत है। एक ईमान वाला नमाज को बोझ समझे कि कैसे हो सकता है, ये तो बात ही नामुमकिन है। बल्कि ईमान वाले तो उनका तो दिल अटका रहता है नमाज में और मस्जिद में और अल्लाह तबारक व तआला की याद में। तो जिन लोगों के ऊपर नमाज पढ़ना भारी हो रहा है और नमाज को वो बोझ समझते हैं या वो मजबूरन पढ़ते हैं कि नहीं पढ़ेंगे तो मसला होगा, लोग देखेंगे, बुरा लगेगा, तो ये भी निफाक की अलामत में से है, इसकी भी इस्लाह की ज़रूरत है। और उसके अलावा अल्लाह तबारक ने फरमाया कि वला युनफिकूना इल्ला वहुम कारिहून। निफाक की अलामात में से ये भी है कि उनके लिए अल्लाह तबारक व तआला के रास्ते में माल खर्च करना बहुत ज्यादा दुश्वार होता है। जहां अल्लाह के रास्ते में देने की और खर्च करने की बात आती है तो फिर सारे खर्चे उनके दिमाग में आ जाते हैं कि मुझे इतना बिल भरना है, बच्चों की इतनी फीस भरनी है और इस महीने का ये भी काम है, इस महीने का वो भी काम है। तो ये तो शैतान इतना ज़्यादा मुनाफिकीन के ऊपर हावी होता है कि उन्हें एक एक चीज़ याद दिलाता है, एक एक चीज़ याद दिलाता है, फिर वो एंड ऑफ द डे कहते हैं कि हमारे पास मुमकिन नहीं है कि इतने पैसे हम अल्लाह तबारक व तआला के लिए निकाल सकें। वो ये भी मुनाफिकीन की अलामात में से है। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि शैतान के बारे में कि शैतान यईदुकुमुल फ़क्र व यअमुरुकुम बिल फ़हशा, कि ये शैतान होता है जो तुम्हें फ़क्र व फ़ाक़े से डराता है और सारे खर्चे जो है वो उसी वक्त याद दिलाता है कि जब अल्लाह के रास्ते में खर्च करने की बात आती है। लेकिन अगर किसी बाहर खाने के लिए होटल पर चले जाएँ, किसी शॉपिंग मॉल में चले जाएँ, अपनी पसंद की कोई चीज़ नज़र आ जाए तो फिर इंसान एक लम्हे के लिए नहीं सोचता, फिर कोई खर्चा नज़र नहीं आता वहाँ पर कि मुझे इस महीने ये सारे खर्चे करने हैं, वो फ़ौरन अपने ख्वाहिश को पूरा कर लेता है। लेकिन जहां ज़कात की बात आए, जहां पे इन्फाक फी सबीलिल्लाह की बात आए, वहां पर ये, और इसीलिए उलमा ने ये भी बात फरमाई कि निफाक का इलाज इन्फाक है। यानी निफाक के लफ्ज़ के शुरू में आप अलिफ लगा दें तो उसका इलाज हो जाता है कि अगर आप अल्लाह तबारक व तआला के रास्ते में माल देने वाले बन जाएं, अल्लाह तबारक व तआला की दीन के लिए अपना माल सर्व करें, तो उसका इलाज ये, उसका फ़ायदा ये होगा कि अल्लाह तबारक व तआला आपके दिल को निफाक की बुरी बीमारी से महफूज रखेगा। बल्कि एक आयत और भी कुरान करीम की है, उसके ऊपर किसी अलग दर्स में हम बात करेंगे कि एक शख्स ने अल्लाह तबारक व तआला से वादा किया कि अगर अल्लाह तबारक व तआला हमें माल दे तो हम उसके रास्ते में खूब खर्च करेंगे। लेकिन जब अल्लाह तबारक व तआला ने माल दिया तो फिर वो खर्च तो क्या करता, इतना मुनहमिक हो गया उस माल को बढ़ाने में और संभालने में कि मस्जिद की नमाज में हाजिरी से भी वो चला गया और मदीना ही के बाहर आने लगा। वो किस्सा तवील है, वो किसी और दर्स में इंशाल्लाह मैं बयान करूँगा।
تو اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ یہ وعدہ کیا اور پھر جب مال خرچ نہیں کیا تو ریزلٹ کیا نکلا، فَأَعْقَبَهُمْ نِفَاقًا فِي قُلُوبِهِمْ، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں ہم نے اس کے دل میں نفاق پیدا کر دیا۔ تو پھر انفاق یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں مال خرچ کرنا، یہ نفاق کی بیماری کا علاج ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اس خطرناک بیماری سے محفوظ رکھے، اور ہمارے اندر ایمان والوں کی جو صفات اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمائی ہیں قرآن میں، وہ پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور منافقین کے جو سمٹمز اور جو علامات میں نے آپ کے سامنے رکھے ان تمام بیماریوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں محفوظ فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ Allah